नमस्कार दोस्तों, यदि आपको सूखी खांसी हो गया है और बहुत ज़्यादा खांसने के बाद भी बिल्कुल बलगम नहीं निकलता है तो उसकी सबसे इफेक्टिव सिरप है गिरलिंटस एल। गिरलिंटस एल में लियोक्लोप्रेस्टाइन 20 mg पर 5 ml होता है और यह फ्रांको इंडियन के नाम से मार्केट में आता है और ये ब्रेन में कफ सेंटर को सप्रेस करता है जिससे सूखी खांसी में बहुत जल्द राहत मिलता है। इसको 10 ml सुबह 10 ml शाम को लेना चाहिए जिससे सूखी खांसी बहुत जल्द गायब हो जाएगी। तो यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।